हम लोग पार्लियामेंट के पास बैठे हुए हैं। हर तरह के लोग, जापानी, चीनी, रोमानियंस, अमेरिकन, हम सब अभी घूम के आए अंदर से। तो यहाँ की एक एक बिल्डिंग देखो अम्मा कैसी है। ये पार्लियामेंट का साइड व्यू है जो भी तुम्हें दिखा रहा हूँ। 1896 में बना, बहुत सुंदर है अंदर से और बहुत बड़ा। यूरोप का सबसे सुंदर पार्लियामेंट है। अम्मा ये देखो, बाय द डैन्यूब, ये सुंदर सा पार्लियामेंट है। उसके पीछे के बिल्डिंग्स, आसमान को देखो कैसा है। सब कुछ यहाँ पे, पानी, ट्रैम। यहाँ पे एक ट्रैम चलती है, वो दुनिया का सबसे सुंदर ट्रैम रूट माना जाता है। इस पानी को गंदा बोलते हैं ये लोग, लेकिन ये गंगा से ज़्यादा साफ़ है।